ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ? ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਬਾਅਦ, ਕੁਛ ਲੰਮੇ ਅਰਸੇ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਮਿਲ ਰਹੇ ਹਾਂ ਮੁਸਾਫਿਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਚੈਨਲ 'ਤੇ। ਇਸ ਵਕਤ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨਵੀਂ ਦਿੱਲੀ ਏਅਰਪੋਰਟ 'ਤੇ, ਅਤੇ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਚੈੱਕ ਹੋ ਚੁੱਕਾ, ਬੋਰਡਿੰਗ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਸ ਵਕਤ ਗੇਟ 'ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਨਵੀਂ ਦਿੱਲੀ ਏਅਰਪੋਰਟ ਦੇਖ ਲਓ, ਸਾਰੀਆਂ ਦੁਕਾਨਾਂ, ਸ਼ੋਪਿੰਗਸ ਸਭ ਮਹਿੰਗਾ ਹੈ ਇੱਥੇ, ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਸਸਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਬੋਰਡਿੰਗ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਸਟਾਰਟ ਜੀ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਐਕਚੁਅਲੀ ਏਅਰ ਇੰਡੀਆ ਟਾਟਾ ਨੇ ਟੇਕ ਓਵਰ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਹਿਲਾ ਮੇਰਾ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਟਰੈਵਲ ਹੈ ਏਅਰ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਉੱਪਰ ਬੈਂਕੋਕ ਦਾ। ਟਿਕਟ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਾਫੀ ਸਸਤੀ ਮਿਲ ਗਈ ਸੀ, ਟ੍ਰੇਨ ਮੈਂ ਲੁਧਿਆਣੇ ਤੋਂ ਰਾਤੀ ਲਈ ਸੀ 1 ਵਜੇ, ਜਿਹੜੀ ਤਕਰੀਬਨ 4.5 ਘੰਟੇ ਲੇਟ ਆਈ ਸੀ। ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਜਾਨ ਸੁੱਕ ਗਈ ਸੀ, ਅੱਜ ਫਲਾਈਟ ਮਿਲੇਗੀ ਨਹੀਂ, ਬਟ ਥੈਂਕ ਟੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕਿ ਮੈਂ 11:30-12 ਵਜੇ ਏਅਰਪੋਰਟ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਸੀ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਏਅਰਪੋਰਟ ਪਹੁੰਚਣਾ ਸੀ 9 ਵਜੇ, ਅਤੇ ਫਟਾਫਟ ਮੇਰੀ ਬੋਰਡਿੰਗ ਵੀ ਹੋ ਗਈ। ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਕੁਦਰਤੀ ਅੱਜ ਖਾਲੀ ਸੀ, ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਵੀ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਗਈ। ਹੁਣ ਬੋਰਡਿੰਗ ਗੇਟ 'ਤੇ ਬੈਠਾ, ਅਤੇ ਬੋਰਡਿੰਗ ਆਪਣੀ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਨਾਲੇ ਏਅਰ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਦੱਸਾਂ ਵੀ ਟਾਟਾ ਟੇਕ ਓਵਰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਏਅਰ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਕੀ ਗਰੋਥ ਆਈ ਹੈ, ਕੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਇਆ। ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਇਹ ਕਿ ਥਾਈਲੈਂਡ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਵੀਜ਼ਾ ਔਨ ਅਰਾਈਵਲ ਹੈ, ਵੀਜ਼ੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਆਪਾਂ ਥਾਈਲੈਂਡ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਹੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਚਲੋ, ਹੋਰ ਬਾਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ, ਥਾਈਲੈਂਡ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿੰਨਾ ਦਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ ਪਰਿਵਾਰ ਲਈ। जी, आप सबका थाईलैंड में स्वागत है। एयर इंडिया की जो इंटरनेशनल फ्लाइट रही थी उसकी बात करते हैं अभी, क्या रहा ओवरऑल, मतलब के बहुत ही बकवास एक्सपीरियंस रहा। उसमें क्या है कि 2-3 रीज़न थे। एक तो ये कह लो भी जहाज़ अप्रॉक्सीमेट ऐसे लग रहा था 1947 है, कि आज़ादी के बाद इन्होंने क्राफ्ट चेंज ही नहीं किए। दूसरी बात, इंटरटेनमेंट सिस्टम बिल्कुल भी चल नहीं रहा था, चार्जिंग पॉइंट चार्ज नहीं कर रहा था, बहुत सी ऐसी कमियां थी, आपको वीडियो में नज़र ही आ रहा होगा। और फूड बिलो द एवरेज था, मतलब कि आप कहो कि फूड की क्वालिटी कोई स्टैंडर्ड थी, बिल्कुल भी नहीं थी, बिलो द एवरेज थी। बट ठीक है, क्योंकि मैंने ये फ़्लाइट ली है अप एंड डाउन 15,000 की, तो 7,000 रुपये की अगर मेरे को फ़्लाइट मिल रही है दिल्ली टू बैंकॉक, तो फिर मैं उसको चीपर मानता हूँ कि ठीक है, वो बजट फ्लाइट आ जाती है। अदरवाइज़ अगर 10 में से 5 स्टार देने हो ना, तो 5 ही दे सकते हैं एयर इंडिया को इस वक्त। सबसे बड़ी बात पता क्या लगी, ये बड़ा खूबसूरत है बैंकॉक का एयरपोर्ट जी, अभी शाम के टाइम काफ़ी खाली खाली पड़ा है, वीज़ा ऑन अराइवल है। वीज़े की बात इमिग्रेशन के बाद करेंगे। अराइवल है, हमें सीधा जाना है। ये अराइवल आ गया जी, हमें वीज़ा ऑन अराइवल लेना है, तो हमें सीधा जाना पड़ेगा। ये वाला जो है तुसी फॉर्म ले लेना, ये फॉर्म फिल कर लेना। एक चीज़ हमेशा याद रखनी है, अगर थाई वीज़े के अंदर जी फोटो है ना, फोटो इंडिया तो ही बनवा के लेके आई हो, अदरवाइज़ तो एयरपोर्ट से जी फोटो पाएगी 500 रुपये की पाएगी। मैं फोटो इंडिया तो लेके आया सी, दूजी गल थाई बाट भी इंडिया तो लेके आई हो, जी 2200 रुपये फीस है। एक स्कैम है, ये बारे मैं तुम्हें बाद चो दसागा, जिमें हूँ ये चीज़ है, ये फोटो के पैसे लेगा बंदा, ये ले रहा अप्रोक्सीमेट 100 बाट, 250 रुपये फोटो के ले रहा। तो कोशिश करो कि फोटो तुसी इंडिया तो लैके आओ। और जिमें हूँ जी पिछे लाइन लगी है, हाई प्रायोरिटी भी है, प्रायोरिटी के अंदर 2200 लेंगे, नॉर्मल से यह 2000 रुपये लेंगे, पर तुम दसदा नॉर्मल की ट्राई करके भी। ये 2-3 चीज़ा ध्यान रखियो, फोटो तो करंसी का, ਇੱਥੇ ਇੰਡੀਅਨ ਕਰੰਸੀ ਐਕਸਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ, ਇਹਦਾ ਰੇਟ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, 415 ਰੁਪਏ ਡੋਲਰ ਦਾ ਰੇਟ ਵੀ ਬਹੁਤ ਘਟੀਆ ਦੇ ਰਹੇ, ਅਤੇ ਕਰੰਸੀ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਹੈ। ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਚੋਰ ਬਜਾਈ ਹੈ ਜੀ, ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਹਰਾਮਜ਼ਦਗੀ ਹੈ। ਵੀਜ਼ਾ ਔਨ ਅਰਾਈਵਲ 2 ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਇੱਥੇ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਹੈਗਾ ਨੋਰਮਲ ਵੀਜ਼ਾ, ਨੋਰਮਲ ਵੀਜ਼ਾ ਸੇਮ ਹੀ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਵਰਾਇਟੀ ਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ 5 ਮਿੰਟ 'ਚ ਵੀਜ਼ਾ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ, ਇੱਕ ਨੋਰਮਲ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਨੋਰਮਲ ਹੈ ਉਹਦੀ ਫੀਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ 2000 ਬਾਟ, ਇੰਡੀਅਨ ਕਰੰਸੀ 5000 ਰੁਪਏ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਾਇਟੀ ਵਾਲਾ ਉਹਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ 2200 ਰੁਪਏ, ਵੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਨੋਰਮਲ ਲਾਈਨ 'ਚ ਭੇਜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਨੋਰਮਲ ਲਾਈਨ 'ਚ ਗਿਆ, ਉੱਥੋਂ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨੇ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਕਰਤਾ, ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਆਹ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਪੂਰੇ, ਤੁਸੀਂ ਹੋਟਲ ਦਾ ਪ੍ਰਿੰਟ ਆਊਟ ਲਓ, ਬਹੁਤ ਚੱਲੋ। ਫਿਰ ਜਾ ਕੇ ਪ੍ਰਾਇਟੀ 'ਚ ਗਿਆ, ਉੱਥੇ ਲਏ ਉਹਨੇ 2200, ਰਸੀਦ ਦਿੱਤੀ 2000 ਰੁਪਏ ਦੀ, ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਕਹਿ ਲਓ ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ 2 ਜਾਂ 3 ਮਿੰਟ 'ਚ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀਜ਼ਾ ਹੱਥ 'ਚ ਦੇ ਤਾ।
और शरेआम तक्का चलता पाया और ऐसा नहीं है भी मेरे नाल होर कई कंट्रियां दे वीज़ा ऑन अराइवल लैन वाले लोग खड़े सीगे ते ठीक ठाक चोर बजारी है जी। हाँ देखो जी बेल्ट अपनी लगेज अपना आने वाला है। बहुत सारे इतने काउंटर हैगे है सिम कार्ड के सिम लिए तुम बड़ा फोर्स कर सिम इतों बाय कर लो कभी भी एयरपोर्ट तो सिम ना बाय करियो इतने एयरपोर्ट से सिम दे रहे तकरीबन 500 बाट का जोड़ा बाजार से सिम तुम 200-250 बाट का मिल रहा है। कोशिश करियो एयरपोर्ट तो कोई सिम और करंसी भी कभी एक्सचेंज ना करियो। हाँ जिनी कि तुम चाहिए है $10-20 जमा कर लो क्योंकि इतों मिड नाइट तक मैट्रो चलती है शहर लिए तो मैट्रो फड़ के शहर से जा सकते हो। बाकी गल तुम मैं मैट्रो स्टेशन से कर दा जाके सिम का अवॉइड करियो इतों जिन्हें पैसे बच सकते बचाइयो। एयरपोर्ट बैंकॉक का बहुत व्डा है ये बी सैक्शन है मैं ये सैक्शन से मेरी फ्लाइट आई सी। तो एयरपोर्ट तो टैक्सी सर्विस भी बहुत अच्छी है पर टैक्सी तकरीबन 1000 to 1500 रुपये लग जाते हैं सुखवित वगैरह एरिए जाने। अगर तुम दो जाने हो तो मैट्रो बेस्ट है अगर सिंगल हो तो बसिस की क्वालिटी बहुत अच्छी है बसिस लैके भी जा सकते हो। तो हूँ मैं चलना मैट्रो का क्योंकि मैं कला गा तो मैं मैट्रो सूट करेगी अगर नाल ही कनैक्टिंग मैट्रो मिल जाएगी। बाकी अगर मैं उत्थे जाके देखूँगा बोल्ट या ग्रैब दो टैक्सी दी इत्थे कंपनियां चलदियां वह दोनों कंपनियों की एप्लीकेशन ऐप करके एक्टिव कर लियो उन्हां जिथे बाइक भी मिल जाती तुम्हें 70-80 रुपये के अंदर मैक्सीम 100 रुपये के अंदर बैंकॉक बहुत ईजीली 5-6-7 किलोमीटर से उतार देंगे वो भी कंफर्ट रहा है। चलो मैट्रो आ गई मैट्रो की टिकट तुम दसदा किन्ने की हैगी है ये वेंडिंग मशीन लगी हुई हैं जी इतने से टिकट बाय कर सकते हो उसे काउंटर भी लगा हुआ है। पहला गूगल पर तुम मैप बना लियो कि कितने जाना फिर उसे तुम दस दो कि स्टेशन पर तुम उतरना गा कि टिकट अप्रोक्सीमेट का है ये देखो 100 रुपये तो रचना पर थाई हाउ मच 45 बात एक बंदे दे अप्रोक्सीमेट समझ लो 125 रुपये होगा और बहुत जेनवन है बहुत जेनवन है। ये है जो मेट्रो अपनी बैंकॉक की एयरपोर्ट एक्सप्रेस बोलते हैं ये टी 12 बजे तक है 11:45 इसका लास्ट टाइम है सुबह मॉर्निंग 4:30 पे स्टार्ट होती है पर इसकी की प्रॉब्लम है कि इसकी सर्विस जो है ना हाफ एन आवर 45 मिनट बाद है क्योंकि रेगुलर सर्विस नहीं है।